इंपॉर्टेंट बात आप याद रखिएगा कि 100 से 140 स्क्वायर फीट के में अगर आपका रूम है, यानी 10 बाय 10 से लेके 12 बाय 12 तक अगर आपका कमरा है, तो आप 1 टन का एसी लगवाएं। अगर तो कोशिश करें कि एसी इंस्टॉल करते वक्त जब आउटडोर इंस्टॉल हो तो उसका गैस का प्रेशर आपने खुद मॉनिटर के ज़रिए चेक करना है, जो कि आपको नज़र आ रहा है। गर्मियाँ आ गई हैं, आप एसी लगवाना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि आपके एसी लगे हुए एसी का बिल कम आए, तो उसके लिए वीडियो ज़रा गौर से देखिएगा। बहुत छोटे छोटे टिप्स हैं जो कि हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो देखें, अगर आपने एसी लगवाना है तो उसके लिए आपको रूम साइज़ को मद्देनज़र रखना होगा। अगर आपके रूम का साइज़ बहुत बड़ा है और उसमें आप छोटा एसी लगा लेते हैं तो एसी अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा काम करेगा, जिसकी वजह से ना वो रूम ठंडा होगा और ना ही आपका बिल कम आएगा। पहले ज़माने में क्या होता था कि बादशाह बर्फ़ मंगवाते थे पहाड़ों से और कमरों में ला के रखते थे। आप भी सोच रहे होंगे कि बादशाहों में और आज के एसी में हम कहाँ से आपस में सिमिलैरिटीज़ हैं, तो आपको बताते हैं कि 1 टन जो बर्फ़ होती थी एक कमरे के अंदर, वो जितनी हीट को रिमूव करती थी और जितना ठंडक पैदा करती थी, तो आज वही यूनिट्स बने हुए एसीज़ के। दूसरी बात यह है कि आपने देखना है कि आपका रूम, उसका साइज़ सबसे पहले आपने देखना है, उसके बाद देखना है कि आपका रूम ऊपर वाले मंजिल पे है, नीचे वाली मंजिल पे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका रूम फर्स्ट फ्लोर पे है जिसके ऊपर छत नहीं है, तो वहाँ पे हीट ज़्यादा आएगी, तो उसको आपके एसी को हीट रिमूव करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी डेफिनेटली, फिर उसका बिल भी आपको ज़्यादा आएगा। थर्ड चीज़ जो आपने देखनी है वो ये देखनी है कि आपके रूम की पोजीशन क्या है, आपके रूम के चारों तरफ क्या है। अगर आपके रूम की चारों तरफ भी ओपन है, बड़ी बड़ी खिड़कियाँ रूम में, डोर्स आपके ज़्यादा हैं, वहाँ पे हीट ज़्यादा आती है, ज़्यादा ओपनिंग्स हैं, तो अगेन आपका एसी ज़्यादा काम करेगा और उसकी वजह से भी आपका बिल ज़्यादा आएगा। तो आपने क्या करना है कि अपने कमरे को ज़्यादा से ज़्यादा एयर टाइट बनाने की कोशिश करें। इंपॉर्टेंट बात आप याद रखिएगा कि 100 से 140 स्क्वायर फीट के में अगर आपका रूम है, यानी 10 बाय 10 से लेके 12 बाय 12 तक अगर आपका कमरा है, तो आप 1 टन का एसी लगवाएं। अगर उससे बड़ा है तो फिर 1 टन का मत लगवाएं। उससे बड़ा अगर आपका रूम है तो आप 1.5 टन का लगवाएं, और अगर उससे भी ज़्यादा बड़ा रूम है तो फिर आप 2 टन का एसी लगवाएं, क्योंकि वही एसी सही काम करेगा। मैं आपको इस वजह से बता रहा हूँ कि अगर आपके पास चॉइसेस हैं मुख्तलिफ रूम्स में एसी लगवाने की, तो आप किस रूम में एसी लगवाएं। कोशिश करें ग्राउंड फ्लोर पर लगाएं जिसके ऊपर रूम हो, या फिर कोशिश करें कि ऐसे रूम में लगाएं जिसमें खिड़कियाँ कम हो, एक आधी खिड़की हो, प्रॉपरली सील्ड हो, और उसके अलावा वहाँ पे ज़्यादा डोर्स ना हो, तो आपका एसी वहाँ पे ज़्यादा काम करेगा। परफेक्ट एयर कंडीशनर के इंस्टॉलेशन के लिए आपको कुछ टिप्स बताते हैं। आपने हमेशा एसी का जो फासला है वो ज़मीन से 7 से 8 फीट रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना। ऊपर से आपकी छत से इसका कम से कम जो है आपने इसका फासला छोड़ना है। उसके अलावा जिस दीवार पे आपने एसी लगाना है, आपने कोशिश करनी है कि उस दीवार की मजबूती इतनी हो कि वो इंडोर और आउटडोर दोनों का वजन बर्दाश्त कर सके। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपके एसी के बिल को बहुत ज़्यादा कम कर देता है, वो ये है कि आपने आउटडोर ऐसी जगह पे प्लेस करना है जहाँ पे हवा की आमदोरफ्त हो। उसके अलावा डायरेक्ट सनलाइट या सूरज की रोशनी आपकी आउटडोर पे ना पड़ती हो। आउटडोर और इंडोर का फासला जितना कम से कम कर रखेंगे, आपकी एसी की एफिशिएंसी उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी। एसी की मेंटेनेंस करते हुए आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपका ड्रेन पाइप चोक मत हो। उसके अलावा अगर ज़्यादा मिट्टी वाले एरिया में आपका एसी लगा हुआ है तो आपने फिल्टर्स की सफाई हर दूसरे हफ्ते लाजमी करनी है। हमारे यहाँ बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जब हम एसी मेंटेनेंस सर्विसेज या एसी इंस्टॉलेशन के लिए इंस्टॉलर्स को बुलाते हैं तो कई दफ़ा पूरे प्रेशर के साथ गैस की फिलिंग नहीं करते, जिसकी वजह से एसी की एफिशिएंसी में भी मसला आता है और आपका बिल भी बढ़ जाता है। तो कोशिश करें कि एसी इंस्टॉल करते वक्त जब आउटडोर इंस्टॉल हो तो उसका गैस का प्रेशर आपने खुद मॉनिटर के ज़रिए चेक करना है, जो कि आपको नज़र आ रहा है। कोशिश करें कि अगर आपके इस्तेमाल में एसी नहीं है तो एसी को पीछे से सर्किट ब्रेकर के ज़रिए या मेन स्विच के ज़रिए या स्विच के ज़रिए मुकम्मल ऑफ रखें। जी दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी मालूमाती चीज़ लगी है तो हमारी इस वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे अकाउंट्स को फॉलो करें। और अगर आप घर का डिज़ाइन या इससे मुतालिक कुछ भी पूछना चाह रहे हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करके आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। शुक्रिया।